हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग फ्रेंड्स। कैसे हैं आप सभी। और परी शर्मा फैमिली ब्लॉगर के चैनल पर आप सभी का स्वागत है। तो यहाँ पर आज है दीपावली, तो आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं, ढेरों सारी कामनाएं। और हम लोग भी अच्छे से तैयार हो चुके हैं जैसा कि हमें होना था। और यहाँ पर बच्चे पटाखे पटकाने में लगे हुए हैं, तो मैंने सोचा चलो आप लोगों को भी दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर मैं और दीदी भी खड़े हैं और बच्चे ना पटाखे पटकाने में इतना व्यस्त हैं कि उनको कुछ नहीं पता। तो मैंने कहा चलो आप लोगों को भी दिखा देती हूँ, क्योंकि दीपावली की जो वीडियो जाती है देखिए 2 पार्ट में जाती है, क्योंकि त्यौहार होता है तो त्यौहार पे तो लंबा वीडियो बन ही जाता है। तो मैंने सोचा ये छोटी सी क्लिप्स थी, तो मैंने कहा चलो इसको भी मैं ऐड करके आप लोगों के साथ में शेयर कर देती हूँ। और सच में मुझे ना जुकाम खांसी हो गई है बहुत ज़्यादा, क्योंकि त्यौहार पर ना देखिए हर तरह का खाना रहता है और खा पी कर के खांसी और बाहर इधर से इधर को निकलना, इधर से उधर जाना, तो तबीयत बिगड़ना तो जाहिर सी बात है। तो यहाँ पर बस हम यहाँ पे बच्चों को देख रहे थे और मैं और दीदी बात भी कर रहे थे साथ में। और यहाँ पर दीदी मेरे से कुछ बात कर रही थी, तो इस वजह से मैंने कैमरे पर भी बाद में देखा कि हाँ यार वीडियो बन रही है और हम अपनी बातों में लगे हुए हैं। तो यहाँ पर मैं भी आप लोगों को दिखाऊंगी अपने बच्चों की खुशियाँ। सच में बच्चों को बहुत अच्छा लगता है, मतलब कि साल भर में इतना बड़ा त्यौहार आता है तो खुशी तो बनता ही है। और आप लोग भी मुझे बताना कि आपके यहाँ पर किस तरह से त्यौहार मनाते हैं, किस तरह से दीपावली मनाते हैं, क्योंकि सबका अपना अपना होता है। और यहाँ पर ना मैं साड़ी पहने हुई हूँ और आज ना मैंने लंबी वाली बिंदी लगाई है, जो कि मैं कभी नहीं लगाती हूँ, फर्स्ट टाइम मैंने आज लगाई है। आप लोग मुझे बताना कि मेरे फेस पर लंबी बिंदी कैसी लग रही है। और पहली बार मैंने लगाई है तो थोड़ा सा ना लगता है कि हाँ यार पता नहीं अच्छी लगेगी या नहीं लगेगी। मैं दीदी से यही वाली बात कर रही थी कि दीदी आप बताओ अच्छी लग रही है या नहीं लग रही है। तो दीदी बोली कि नहीं अच्छी लग रही है, इन्होंने तो अच्छा बताया है, लेकिन आप भी मुझे कमेंट करना, अपना वो बताना कि कैसी लग रही है कैसी नहीं लग रही है। और यहाँ पर ना हर बार वैसे हम जो पटाखे पटकाते हैं छत पर पटकाते हैं, बट इस बार हमने ऊपर नहीं गए। हमने सोचा नहीं गेट पर ही पटकाते हैं, और अच्छा भी लगता है, कभी कभी गेट पर भी पटकाने चाहिए, हर बार छत पर ही पटकाते हैं। एक से सीधी होगी, सारे बच्चे करो। प्रिंट छूट जा हमारे तरफ से बनाने का तो ऊपर जाएगा, इतने हक को खड़ा होकर देखो, तुम तो बैठ गए, इसका फायदा तो ऊपर आग तो है हमारे ऊपर। चलो यहाँ से देखो हमारे यहाँ पर दीपावली कुछ इस तरह से मनाई जाती है और इस तरह से होती है। तो आप लोग भी मुझे बताना कमेंट्स बॉक्स में कि आप लोगों के यहाँ पर कैसे होती है। तो हमने
घर के सारे सदस्यों ने और एक साथ इकट्ठा होकर के दिवाली को इस तरह से मनाया है। और बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी मतलब मिलती है जब दिवाली का त्यौहार आता है। सच में एक दूसरे के घर अच्छे से सजे धजे रहते हैं और बच्चे एकदम से बहुत एक्साइटेड रहते हैं, तो अच्छा लगता है। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। और मुझे लगा कि चलो ये चीज़ भी मैं आप लोगों के साथ में शेयर कर देती हूँ। और अपना प्यार सपोर्ट इसी तरीके से बनाए रखना, अपना साथ देते रहना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना। और जो मेरे चैनल पर पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को भी लाइक सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना। तो मैंने सोचा चलो आप लोगों के साथ में मैं इतना तो बनता ही है। और यहाँ पर ना जो आप लोगों को ये ब्लैक सा, तो ये चीज़ मैंने करके दिखाई थी। मैं कह रही बाबू का खड़ा तुम्हारा दीपू का लंडा ये बाबू से क्या बाबू लग रहा है इसके लिए ये बहुत है बाबू को सोच रही बाबू को तो चिड़चिड़ी वाली जैसा हो रही है सास बनाती है ना। हमारे तो दादी सास ऐसे करवा देती बहुत ऐसे करी है। अरे एक बार जब मिस्त्री ऊपर जब मेरा काम कर रहे थे, मैं मिस्त्री से बात करी दो मिनट कभी खींचना मेरे कहता महाराज डांट का भी बदतमीज जगह।